एक रंगीन 3D कार्टून जंगल में चंचल बंदर गोलू पेड़ से कूद कूद कर आम खा रहा था। नीचे बिल्ली चिन्नी धूप में आराम कर रही थी। अचानक एक आम नीचे गिरा और चिन्नी डर गई। गोलू हंसने लगा। तभी शिकारी कुत्ता आ गया। चिन्नी फटाफट गोलू को आवाज देती है। गोलू अपनी पूंछ से चिन्नी को ऊपर खींच लेता है। दोनों सुरक्षित बच जाते हैं। गोलू बोला, दोस्ती में मजाक नहीं, मदद जरूरी है। दोनों हंसते हैं।